दोस्तों, ऐसे लोगों को तो डायरेक्ट बम से मार देना चाहिए। दरअसल गाइस, इस दुकान में कचरे वाले कचरे लेने आते हैं, लेकिन ये कचरे वाला बाहर में रखे सभी कोका कोला को ड्राम में भरने लगते हैं। इसके बाद ये कचरे वाला दुकान वाले को बोलता है, भाई खाली पड़े सभी बॉक्स को दे दो। तो दुकान वाला सभी बॉक्स को बोरी में भर कर दे देता है। तो यह कचरे वाला बॉक्स और चुराया हुआ कोका कोला को ले जाता है और अपने अड्डे में रखते हैं। इसके बाद फिर दूसरे दिन यह कोका कोला चुराने के लिए जाता है और फिर बहुत सारे कोका कोला को ड्राम में डालने लगता है। उसके बाद फिर अपने अड्डे में रखता है और इन सभी माल को बेचने के लिए अपनी डीलर को कॉल करते हैं। तो डीलर माल लेने आते हैं। आगे इन लोगों के साथ क्या होता है जानने से पहले हे भगवान, वो घमंडी ही होगा जो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करेगा। दोस्तों, लास्ट में जब ये डीलर कोका कोला को चेक करता है तो सभी माल एक्सपायर हो गया होता है।